हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये ब्रेड का पैकेट देख के आप लोग को क्या लग रहा है मैं क्या बनाने वाली हूँ, ये देखने के लिए बने रहिए मेरे वीडियो के आखिरी तक। तो मेरे बिज़ी शेड्यूल में टाइम निकालना बहुत मुश्किल था। अगर जो वर्किंग मॉम है उनको तो पता ही होगा, बच्चे और घर और ये सारी चीज़ें संभालना और साथ में वीडियो बनाना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। बट गाइज़, अगर कुछ करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं हम लोग। और यहाँ पे मैंने डिसाइड किया था कि मैं इस बार बनाऊँगी शाही टुकड़ा। और इस बार नहीं, मैं बहुत टाइम से सोच रही थी बनाने का, बट मुझे टाइम नहीं मिल रहा था। तो मैंने सोचा चलो इस बार मैं बनाती हूँ और आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। और यहाँ पे मैंने ये जो मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लावर, बिकॉज मेरे पास कस्टर्ड पाउडर अवेलेबल नहीं था, तो मुझे मंगाना नहीं था बिकॉज मैं बहुत सारी चीज़ें बनाती नहीं हूँ, नॉर्मली टाइम नहीं मिलता है। जो वर्किंग मॉम है वो ज़रूर अंडरस्टैंड कर सकती है, टाइम बहुत कम रहता है हमारे पास एक्सपेरिमेंट करने के लिए रेसिपीज़। और ये मैं फ़र्स्ट ट्राई कर रही थी। ये वीडियोस देख देख के मेरा इतना मन हो गया था कि नहीं मुझे अब बनाना ही है। तो मैंने कढ़ाई में डाल दिया था दूध, 1/2 लीटर दूध था, और इसको मैं अच्छे से चला रही थी। इसको एक उबाल आने के बाद मैंने इसमें डाला था कॉर्नफ्लावर, और थोड़ा सा कलर जो था मैंने वो भी डाल दिया था अच्छा कलर आने के लिए। और टेस्ट आपको सेम ही लगेगा, कॉर्नफ्लावर कस्टर्ड पाउडर में उतना डिफरेंस रहता नहीं है। तो मेरे पास ये था तो मैंने ये डाल दिया। इसको मैं अच्छे से चलाऊँगी ताकि इसमें लम्स ना बने। और अच्छे से मैं यहाँ पर इसको चला रही थी। और ये थोड़ा हमको गाढ़ा होने तक पकाना है, चलाना है। साथ में इधर मैंने एक पैन में ले लिया था घी ब्रेड को फ्राई करने के लिए। ब्रेड को मैंने साइड से कॉर्नर से जो था उसका ब्राउन वाला वो मैंने कट कर दिया था, और इसको मैं फ्राई करेंगे। अदरवाइज़ वो जो साइड वाला अगर आप लोग रखे तो खाने में टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। और यहाँ पे मैंने पिस्ता भी ले लिया था प्लेट में, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और इधर था मैं फ्राई कर रही थी, और ये देख फ्राई करके निकल गया बाहर। और इसका हम लोग चाशनी बनाएंगे शक्कर का, थोड़ा सा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लोग ट्राई कर सकते हो। और ये जो मैंने बनाया था ना गाइस, लिटरली मेरी किट्टू को भी बहुत पसंद आया था, किट्टू मेरी बेटी। और यहाँ पे मैंने सारे फ्राई कर लिए थे फटाफट। और फटाफट फ्राई करने के बाद उधर साइड वो पक रहा था, मेरा रबड़ी रेडी हो रहा था। इसको इसमें डालने के लिए उसको हम डालेंगे। और उसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला था, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाले थे। और साथ में मुझे ऐसा लगा कि पिस्ता थोड़ा डाल देना चाहिए, तो मैंने पिस्ता भी डाल दिया था। और टेस्ट बहुत अच्छा बना था। हम लोगों का लाइफ इतना डिफ़िकल्ट होता है ना, वर्किंग मॉम हो जा, सारी मॉम्स का लाइफ ऐसे डिफ़िकल्ट ही होता है। बट हम लोगों का सारी चीज़ें मैनेज करना पड़ता है, इसलिए थोड़ा और भी डिफ़िकल्ट होता है। जो लोग वर्किंग होंगे वो रिलेट कर पा रही होंगी मेरे इस वीडियो से। और गाइज़, वीडियो को प्यार देना प्लीज़ मत भूलिएगा। जहाँ से भी आप लोग देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके प्यार दे दीजिएगा, मुझे और अच्छा लगेगा वीडियोज़ बनाने के लिए। न्यू है हम लोग यूट्यूब चैनल में, तो अभी न्यू चैनल है, तो ऑब्वियसली ग्रो करने में टाइम लगेगा। बट अगर आप लोग कहीं से भी देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके थोड़ा सपोर्ट कर दीजिएगा। और यहाँ पे मैं चीनी वाला चाशनी मैंने रेडी कर लिया था, उसमें मैं डिप करके अब मैं इसको डाल रही थी, वो जो मैंने रबड़ी रेडी किया था उसमें। और यहाँ पे मैं डेकोरेट करूँगी। ये 2 लेयर में मैंने किया था, पहले रबड़ी डाला था, फिर ब्रेड डाल दिया था, फिर मैंने रबड़ी डाला, फिर ब्रेड डाला। और अब इसको मैं पिस्ता डाल के डेकोरेट कर दूँगी। और इसको हम ऐसे भी खा सकते हैं, और ठंडा करके खाएंगे तो और भी टेस्टी लगेगा। मैंने दोनों तरीके से ट्राई किया था, फ्रीज में रख के भी और ऐसे गर्म भी। बट फ्रीज वाला ज़्यादा अच्छा उभर के आया था, और टेस्ट बहुत लाजवाब लग रहा था, सच में बहुत अच्छा था। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।